الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين میرے محترم دینی بھائیو اور نوجوان ساتھیو اللہ رب العالمین نے اہل ایمان کو اس بات کا حکم دیا ہے کہ وہ اللہ سے ڈریں اور سچوں کے ساتھ ہو جائیں۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ انسان کو اپنے عقیدے، اپنے قول اور اپنے عمل کے اعتبار سے سچائی کے راستے پر چلنے والا، سچ بولنے والا اور سچ کا ساتھ دینے والا ہونا چاہیے، اس لیے کہ ایک ایسی عظیم الشان صفت ہے کہ جو خود اللہ کی صفات میں سے ہے۔ اللہ کی بات میں سچائی ہے۔ اسی طرح سے اللہ کے جتنے رسول آئے ان تمام رسولوں کی زندگی میں ایک نمایاں خوبی جو دیکھنے ملتی ہے وہ یہ کہ وہ سچ بولنے والے تھے، ان کی زندگی میں سچائی تھی، صداقت تھی۔ انسان کی زندگی کے دو حصے ہیں، ایک تو یہ کہ وہ کچھ چیزیں مانتا ہے اور دوسرے وہ کچھ چیزیں کرتا ہے۔ اللہ رب العالمین نے دونوں اعتبار سے، خبروں کے اعتبار سے اور مطالبے کے اعتبار سے، خبروں کے اعتبار سے صداقت کو اللہ تعالیٰ نے اپنے دین میں رکھا ہے، اور احکام کے اعتبار سے عدل و انصاف کو اللہ نے دین میں جگہ دی ہے۔ اللہ کی جتنی خبریں ہیں وہ ساری کے ساری سچی ہیں، اللہ کے جتنے احکام ہیں وہ سب کے سب عدل و انصاف پر مبنی ہیں۔ لہٰذا انسان کی زندگی میں دو باتیں ہوتی ہیں، ایک تو یہ کہ لوگ ایک دوسرے کو کچھ بتاتے ہیں، یہاں ایسے ہوا، وہاں وہ ہوا، فلاں نے یوں کیا، فلاں نے یوں کہا۔ ہماری بات چیت میں خبریں ہوتی ہیں، اور دوسرے ہماری گفتگو میں مطالبات ہوتے ہیں، ایسا کرو، ایسا مت کرو۔ بیوی، بچے، سماج میں جاب، ایک تو خبریں ہوتی ہیں، صاحب یہ اتنے میں ملتا ہے، یہ چیز فلاں جگہ ملتی ہے، یہ چیز صحیح ہے، یہ اچھی ہے، یہ بری ہے، خبریں۔ اور دوسرے مطالبات ہوتے ہیں، مجھے یہ چاہیے، ایسا کرو، ایسا مت کرو۔ تو ہماری زندگی کا ایک بڑا حصہ، ہمارے دن کا ایک بڑا حصہ کچھ نہ کچھ خبر دینے میں ہوتا ہے۔ ہم لوگوں کو کچھ نہ کچھ بتاتے ہیں، اس بتانے میں سچائی ہونا چاہیے اور اس مطالبے میں عدل و انصاف ہونا چاہیے۔ ظلم والا مطالبہ نہ ہو، بیوی شوہر سے، شوہر بیوی سے ایسے مطالبے نہ کرے جو ظلم والے ہوں، اور ایک دوست اپنے دوست کو، ایک انسان دوسرے انسان کو کوئی خبر دے، اس خبر میں جھوٹ نہیں ہونا چاہیے۔ اگر یہ دو باتیں اپنی زندگی میں ہم اپنا لیں تو ہماری زندگی خیر والی بن سکتی ہے۔ بس دو باتیں، ہماری خبروں میں صداقت ہو اور ہمارے مطالبات میں عدل و انصاف۔ اگر یہ دو باتیں ہم اس کا اہتمام کر لیں، ہماری زندگی صحیح ہو جائے۔ پچھلے درس میں ہم نے دیکھا تھا کہ جھوٹ کی کتنی قسمیں ہیں، کہاں کہاں عموماً لوگ جھوٹ بولتے ہیں۔
उसमें से पहली चीज़ हमने देखी कि एक सबसे भयानक झूठ अल्लाह के बारे में झूठ बोलना, अल्लाह की ज़ात व सिफ़ात में, अल्लाह की शरीयत में, अल्लाह के दीन में, अकीदे के बारे में, अहकाम के बारे में झूठ बोलना जो अल्लाह के बारे में झूठ है, ये सबसे भयानक और सबसे संगीन झूठ है और इसकी बहुत बड़ी सज़ा है। शिर्क इससे जन्म लेता है, शरीयत में इन्हराफात इससे जन्म लेते हैं, बिदात इससे पैदा होती है। तो अल्लाह पर झूठ नहीं बोलना चाहिए। इसी तरह से दूसरी किस्म है रसूल के बारे में झूठ, हदीसों में झूठ लोगों ने बोला, या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अकीदे में लोगों ने झूठ बोला, आलिमुल गैब हैं, बशर ही नहीं हैं, और इस तरह की नऊज़ बिल्ला, बल्कि बोलने वालों ने ये भी बोल दिया कि अल्लाह ताला खुद इंसान के भेस में आया है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही है। ईसा अलैहि सलाम के बारे में लोगों ने कहा अल्लाह के बेटे हैं, फरिश्तों के बारे में कहा अल्लाह की बेटियां। तो अल्लाह के बारे में झूठ, दूसरा रसूल के बारे में झूठ, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस में झूठ, आपकी शख्सियत के बारे में झूठ, आपके बारे में झूठ, ये फलां कपड़ा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है, ये बाल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, आओ ज़ियारत करो तिजारत की नीयत से, शोहरत के लिए, रसूल पर झूठ। तीसरा झूठ जो हमने देखा वो ख्वाब में झूठ, लोगों में चर्चा वाला बनने के लिए झूठा ख्वाब बयान करना, फिर कभी वो दीन के बारे में होता है, मैंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, आप यूँ फरमा रहे थे, आपने यूँ किया, आपने मुझे गले से लगाया और मुझे एक बात की कही, सारी उम्मत तक पहुँचा दो, झूठ। या फलां अब्बा जान मेरे ख्वाब में आए थे, कहा जायदाद का इतना बड़ा हिस्सा फलानी जो दुकान अपनी है फलां को दे दो, फलाना मकान है फलां को दे दो, ख्वाब के बारे में झूठ, मैंने ख्वाब देखा मैं हज के अरफात में हूँ, मैं मुज़दलिफ़ा में हूँ, मैं उमरा कर रहा हूँ, मैं नमाज़ पढ़ रहा हूँ, मैं तिलावत कर रहा हूँ, एक नेक आदमी आया और मेरे सर पे हाथ रखा। इस तरह की बातें, झूठी बातें लोग ख्वाबों में बयान करते हैं अपनी अजमत को बढ़ाने के लिए, अपनी तिजारत को चलाने के लिए, या लोगों में मकाम पाने के लिए। ख्वाब में भी झूठ बोलना गलत है। ये तीन बातें हमने पिछले दर्स में देखी थी। इससे आगे बढ़ते हुए अब हम देखेंगे और कहाँ कहाँ आदमी झूठ बोलता है और ख़ास करके हमको उससे बचना चाहिए। चार, तिजारत में झूठ, तिजारत में झूठ, तिजारत में झूठ क्यों बोलता है आदमी? नफ़ा कमाने के लिए, साहब इस पे हमको ज़्यादा नहीं मिलता है, कितना मिलता है? बस 2 रुपया मिलता है, जबकि इसको 100 रुपया मिलता है। लेकिन वो भाव कम ना करे ग्राहक कि मेरी इतनी लिमिट है बताने के लिए, आदमी झूठ बोल देता है, इससे कम में नहीं दे सकता क्योंकि इतने में तो पड़ता है हमको साहब, इतने में तो हमारी ख़रीदारी है। हालांकि वो ख़रीदारी नहीं है, उससे कम में ख़रीदता है। तिजारत में झूठ, ये कपड़ा कैसा है, एकदम ज़बरदस्त है, आप पे जचता है, ऐसा लग रहा है आपकी शादी है, झूठ। मालूम है कि ये कपड़ा फटा हुआ है या फटने वाला है, ख़राब कपड़ा है, लेकिन उसको अच्छा बता के दे दिया। मोबाइल फ़ोन हो या कोई और चीज़ हो, घर है, ख़रीद रहा है कोई, झूठ बोल के बेच दिया, एकदम ठीक बना हुआ है जबकि उसकी दीवारें बिल्कुल खस्ता हैं, ख़राब हाल में, कभी भी गिर सकता है। तिजारत में आदमी झूठ बोलता है, बाज़ार में बैठकर झूठ बोलता है थोड़ा सा फ़ायदा कमाने के लिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी हैं रिफा इब्न राफ़ेह, कहते हैं अन्नहु खरज मअ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इलल मुसल्ला फ़रअ अन्नास यतबायऊन, एक दिन मुसल्ला के लिए निकले, नमाज
यानी जहाँ ईद की ईदगाह की तरफ वो निकले, या तो ईद का दिन होगा या फिर कोई और दिन था कि ईदगाह की तरफ जा रहे थे, मैदान जो मुसल्ला होता है बाहर मस्जिद के अलावा, कहा कि फ़रअन्ना से यतबायऊन, कि उन्होंने देखा लोग ख़रीदारी कर रहे हैं। फ़क़ाल या माशरत तुज्जार, आपने कहा ए ताजिरों की जमात, ए ताजिरो, फस्तजाबू लि रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व रफ़अ अनाक़हुम व अबसारहुम इलैह। फौरन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उनको पुकारा तो उन्होंने अपनी गर्दनें और अपनी निगाहें आपकी तरफ कर ली। क्या बोल रहे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या हुक्म दे रहे हैं? فقال ان التجار يبعثون يوم القيامه فجارا, बहुत सख्त बात है। कहा कि ताजिर लोग क़ियामत के दिन फाजिर बनाकर उठाए जाएंगे। फाजिर किसको कहते हैं? गुनाहगार, फाजिर। फाजिर उसको कहते हैं जो अल्लाह की शरीयत को तोड़ता है, हुक्मों को तोड़ता है। फिस्क व फुजूर जिसको कहते हैं, ये खुल्लम खुल्ला गुनाह करता है, बेहयाई के साथ गुनाह करता है। कहा कि या माशरत तुज्जार, क्या कहा? इन तुज्जार युबअथून यौमल क़ियामति फुज्जारन, ताजिर लोग क़ियामत के दिन फाजिर बनाकर उठाए जाएंगे, यानी क़ियामत के दिन उठेंगे तो वो गुनाहगार लोग होंगे। इल्ला मन इत्तक़ल्लाह व बर्र व सदक़ा, हाँ वो लोग नहीं, वो ताजिर गुनाहगार बना के नहीं उठाए जाएंगे जो अल्लाह से डरते हों। इल्ला मन इत्तक़ल्लाह, क़ियामत के दिन कौन आदमी चाहेगा कि वो अल्लाह के नज़दीक गुनाहगार बन के उठाया जाए? सारी मखलूक उसको देख के समझ ले कि गुनाहगार आदमी है। इससे बचने के लिए करना क्या है? कहा नंबर एक, वो आदमी जो अल्लाह से डरता रहे, क़ियामत के बुरे अंजाम से बचने के लिए क्या है? एक, अल्लाह से डरता रहे। इल्ला मन इत्तक़ल्लाह। नंबर दो, वह बर्रा, और लोगों के साथ भलाई का मामला करे, नेकी का मामला करे, और वह सदका, और सच बोले। तिजारत करे तो उसमें अल्लाह से डरे, मिलावट नहीं करे, धोखा नहीं दे, चीटिंग नहीं करे। बर्रा, भलाई का सलूक करे, लोगों के साथ अच्छे से बात करे, तिजारत में अच्छा सलूक करे अपने ग्राहक के साथ, आपस में लोगों से भी, रिश्तेदारों से भी, आम इंसानों से। बर्रा, और वह सदका, और सच बोले। अल्लाह से डरना, भलाई का मामला करना, और सच बोलना, ये तीन काम अगर आदमी अपनी तिजारत में करता है तो ठीक, नहीं तो क़ियामत के दिन वो फाजिर बना के उठाया जाएगा। मालूम होता है कि ताजिर के लिए सच कितना अहम है, ताजिर के लिए सच कितना अहम है। अगर वो सच नहीं बोलता है, क़ियामत के दिन फाजिर बना के उठाया जाएगा। इस हदीस को इमाम तिर्मिदी, दारमी, इब्ने माजा, इब्ने हिब्बान और हाकिम ने रिवायत किया है। तो तिजारत में लोग झूठ बोलते हैं, कितना झूठ आदमी बोलता है, ख़रीदारी में झूठ, बेचने में झूठ। अगर झूठ बोल के तिजारत आदमी करे, जैसा कि हमने हदीस में देखा, बरकत भी उसकी ख़त्म हो जाती है, दिखाई देगा फ़ायदा कमा रहा है लेकिन बरकत उसमें नहीं होगी। असल चीज़ फ़ायदा नहीं है, असल चीज़ बरकत है, कि थोड़ा भी इंसान के लिए काफ़ी होने लगे और अल्लाह ताला गैब से उसके लिए रिस्क का इंतज़ाम करें, ये बहुत बड़ी चीज़ है। अब्दुर्रहमान इब्न शिब्ल कहते हैं, समीतु रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकूल, मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते सुना, इन्नत तुज्जारा हुमुल फुज्जार, ताजिर लोग ही फाजिर हैं। मालूम हुआ कि जैसे इंसान तिजारत के मैदान में जाता है, उसके लिए सिर्फ रिस्क का दरवाज़ा नहीं खुलता है, उसके लिए गुनाहों का दरवाज़ा भी खुल जाता है। दुनिया में आदमी जब पढ़ता है
तो दुनिया के लिए इंसान को धोखेबाजी, मक्कारी, झूठ, फरेब और मिलावट और खयानत, लड़ाई झगड़े, तोहमतें और न जाने कितनी हिर्स और आखिरत से बेफिक्री, अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्मों को तोड़ना, इस सारी चीज़ों में आदमी मुलव्वस हो जाता है। कितने ताजिर हैं जो तिजारत की वजह से नमाज नहीं पढ़ते, बैठा है दुकान पे, ग्राहक का इंतज़ार कर रहा है जबकि रिज्क देने वाला उसको पुकार के बुला रहा है, रब्बुल आलमीन की तरफ से निदा लग रही है, हया अलस सलाह, हया अलल फलाह, कामयाबी की तरफ आ, और वो इंतज़ार कर रहा है कोई ग्राहक आएगा उसको रिज्क देगा। ग्राहक के हाथ में रिज्क है, अल्लाह चाहे तो उसके दिल में डाल दे, ग्राहक के मत जाए इधर, यहाँ नहीं मिलेगा, इससे अच्छा दूसरी जगह मिलेगा, क्या करेगा फिर, नमाज ही छोड़ रहा है, चोरी कर रहा है, माल में मिलावट कर रहा है, खयानत कर रहा है, धोखा दे रहा है, झूठ बोल रहा है। इसीलिए क्या कहा, इन्नत तुज्जार हुमुल फुज्जार, ताजिर लोग ही झूठे यानी फुज्जार हैं यानी गुनहगार हैं। قال قيل يا رسول الله اوليس قد احل الله البيع, लोगों ने कहा अल्लाह के रसूल क्या अल्लाह ताला ने तिजारत को हलाल नहीं किया है, आप तो कह रहे हैं कि ताजिर फाजिर हैं गुनहगार हैं, तो क्या तिजारत करना गुनाह है, ऐसा तो नहीं है, अल्लाह ताला ही ने तो तिजारत को हलाल किया है, व احل الله البيع وحرم الربا, अल्लाह ताला ने तिजारत को हलाल किया और रिबा को हराम किया, तो क्या अल्लाह ताला ने तिजारत को हलाल नहीं किया, आप तो कह रहे हैं कि ताजिर फाजिर हैं, यानी तिजारत करना क्या नहीं करना। साहबा ने अर्ज किया अल्लाह के रसूल अल्लाह ने तो हलाल किया ना तिजारत को, फिर ऐसा कैसा हो रहा है ताजिर लोग फाजिर हैं। قال بلى, बिल्कुल अल्लाह ने तिजारत को हलाल किया है, ولكنهم يحدثون فيكذبون ويحلفون ويأثمون, दो बुराइयाँ बयान की उनकी, बिल्कुल तिजारत हलाल है, यहाँ तिजारत की बात नहीं हो रही है, ताजिरों की बात हो रही है, समझ में आई बात, कभी कभी कन्फ्यूजन हो जाता है, आपने कहा ताजिर लोग फाजिर लोग हैं, यहाँ बात किसकी हो रही है, ताजिर की, तिजारत की नहीं। साहबा क्या बुझ रहे, तिजारत तो हलाल है ना, तिजारत हलाल है, लेकिन ताजिर लोगों का हाल क्या है, ताजिर लोगों का हाल ये है, दो बातें उनकी ज़िंदगी में आम तौर से देखने में आती है, कहा वलाकिन्नहुम युहद्दिसूना फयकदिबून, बात करते हैं झूठ बोलते हैं, तिजारत में बात करते हैं तो झूठ, हर ग्राहक से उमूमन झूठ बोलते हैं, अपनी चीज़ बिकाने के लिए झूठ बोलते हैं, फयुहद्दिसूना युहद्दिसूना फयकदिबून वयहलिफूना वयअसमून, कस्में खाते हैं लेकिन कस्में पूरी नहीं करते हैं, तोड़ते हैं, कस्में खाते हैं लेकिन झूठी कस्में खाते हैं, कसम खाते हैं लेकिन गुनहगार बन जाते हैं, दोनों एतबार से, कसम खाते हैं माल पहुंच जाएगा, वल्लाही पहुंच जाएगा, लेकिन माल फला दिन पहुंचेगा, लेकिन पहुंचा नहीं पहुंचा, कसम खा के कहा पहुंच जाएगा आपका माल, लेकिन वक्त पे उसको पहुंचाया नहीं, झूठा वादा किया, कसम खा के किया, गुनहगार बन गए, और कसम खाते हैं तो झूठी कसम खाते हैं, झूठ बोल के कसम खाते हैं, वल्लाह इतने में ही मिलता है हमको, इससे कम में हम नहीं दे सकते हैं क्योंकि हमको नुकसान हो जाएगा, जबकि नहीं होगा। तो ताजिरों में दो बुराइयां आम तौर से पाई जाती हैं, क्योंकि यकीन दिलाना चाहता ना, यकीन दिलाने के लिए वो झूठी कस्में खाता है, यकीन दिलाने के लिए कसम खा के वादा करता है और उसको तोड़ता है। अगर ताजिर ये दो काम कर रहा है तो क़ियामत के दिन वो अल्लाह के नज़दीक फासिक व फाजिर बना के उठाया जाएगा। लोग समझते हैं सच बोलने में आदमी फंस जाएगा, झूठ बोल के आदमी बर्बाद होता है, सच तो
मुसीबत से निकलने का रास्ता है, सच फंसने का रास्ता नहीं, बचने का रास्ता है। इंसान के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नजात और हिफाजत रखी है सच बोलने में। लेकिन चूंकि दुनिया में शैतान लउज़य्यिनन्न लहुम फिल अर्द, मैं ज़मीन में बुराइयां उनको खूबसूरत करके दिखाऊंगा, खुशनुमा बना के उनके सामने पेश करूंगा, लिहाजा बुराइयां अच्छी दिखती हैं, अच्छाइयां बुरी दिखती हैं। ये शैतान का फरेब है, ये शैतान का धोखा है, इसलिए मार्केटिंग झूठ बोलने का नाम है। मार्केटिंग में कैसा कोई सच्चा आदमी सीधा साधा चला जाए, साहब मैं मार्केटिंग करना चाहता हूँ लेकिन झूठ नहीं बोलूँगा, भाई तू पीछे अकाउंटेंट बन जा या कुछ और बन जा, मार्केटिंग में तू नहीं रह सकता। क्यों? मार्केटिंग तो कलाकारी का नाम है। मार्केटिंग ये है कि तू मिट्टी भी सोना की तरह बेचे, ऐसे फजाइल उसके बयान करें कि जिसको ज़रूरत नहीं वो भी खरीद के जाए, मार्केटिंग इसी का नाम है कि कोई चीज़ किसी की ज़रूरत नहीं। मसलन आदमी देखिए, कोई आदमी दुकान पे आपके आया और बोल रहा है कि मुझको शायद ये मुनासिब रहेगा मेरे लिए, आप बोले साहब ये सही नहीं आपके लिए, क्यों? इसलिए कि ऐसा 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 है, मेरे ख्याल से ये ज़्यादा सही रहेगा आपके लिए, ये सस्ता है लेकिन ज़्यादा अच्छा है, आपके लिए ज़्यादा मुनासिब है, इसमें ये कमी है, इसमें कमी, आपको क्या क्या करना है आपको, मुझे घर में ऐसा ऐसा मसला है इसके लिए ले रहा हूँ, उससे सॉल्व नहीं होगा आपका, फिर भी बाकी रहेगा, आपका पैसा खामखा जाएगा, आप ये लीजिए। ये हो सकता है वो सोचे ये धोखा दे रहा है, क्योंकि दुनिया इतनी धोखे से भरी हुई है कि कोई आदमी ईमानदारी से कुछ आदमी को मशवरा दे, आदमी कहता नहीं नहीं ठीक मैं वही लूँगा, ये जो बोल रहा है वो नहीं लेना है, ये जो बोल रहा है वो नहीं लेना है, ये जो बोल रहा है वो छोड़ के दूसरा लेना है, ये लोगों का मिजाज बना हुआ है। आप देखिए ऐसा क्यों कर रहा आदमी, इसलिए कि ताजिरों का रेपुटेशन ख़राब है। अगर दुकानदार बोलता है साहब ये लो आप, ये मत लो, सच बोल रहा है, तभी भी पब्लिक इतना धोखा खा चुकी है कि वो उसकी सच बात पे भरोसा नहीं करती है। क्यों? इसलिए कि ताजिरों का रेपुटेशन इतना ख़राब है, ये जो बोला उसका उल्टा करना है। तो सोचने की चीज़ है। लेकिन वाकई अगर कोई आदमी आपकी बात मान ले और आपके मशवरे को कबूल कर ले, एक बार अगर वो चीज़ आपके बताए एतबार से ले ले और उसका फ़ायदा हो जाए, वो भरोसा करेगा आपके, फिर वो ख़ुद हमेशा आपसे लेगा और दूसरों को भी आपके पास भेजेगा। तिजारत का एक तरीका ये है कि एक इंसान सच्चाई के ज़रिए से लोगों के एतमाद को जीते, और दूसरा तरीका ये है कि धोखा दे के उसकी जेब का हासिल कर ले। वो एक मरतबा हासिल कर सकता है लेकिन अगली मरतबा धोखा दे दिया, देखो टोपी पहना दिया बोलते लोग, हाँ टोपी पहना दिया मुझको, सड़ी हुई चीज़ मुझको बिकवा दी, आइंदा उसके पास जाना नहीं, आदमी सही नहीं है, बोलता बड़ी मीठी बातें लेकिन पहना देता है, आगे नहीं आएगा आपके पास। तो एक मरतबा के फ़ायदे के लिए आदमी हमेशा का नुकसान, हाँ हमेशा का नुकसान बोल लेता है, लेकिन एक आदमी प्रॉफिट मार्जिन उसका कम होगा, वो सच बोल के ईमानदारी के साथ ग्राहक को बेचेगा, महंगी की जगह सस्ती चीज़ दी जो उसके मुताबिक थी, लेकिन वो आदमी जब इस पर भरोसा करेगा तो वो लाइफ टाइम उसका ख़रीदार बन जाएगा, ये बड़ा प्रॉफिट है। लेकिन आदमी आजिल के लिए आजिल को छोड़ देता है, मुझको अब भी चाहिए, बाद में नहीं। और ये सिर्फ दुनिया के मामले में नहीं, आखिरत के मामले में भी ऐसा ही है कि आदमी जल्दी वाली को चुनता है और बाद वाली को छोड़ देता है, ये इंसान की मेंटालिटी है। तो तिजारत के लिए सब्र और सदाकत ये बहुत अहम चीज़ है कि आदमी लॉन्ग टर्म फ़ायदे के लिए आज आदमी सब्र कर ले और उसूल का पाबंद बन जाए। इसका सिर्फ इतना फ़ायदा नहीं कि उसको मुस्तकबल में फ़ायदा होगा और लोगों में उसका एतमाद बनेगा, बल्कि उसको अंदर से भी सुकून लगेगा। ये बड़ी नेमत है कि एक आदमी अपनी करवट पर सोचे आज कितना
पहना दिया तू? हाँ, कितनों को टोपी पहना दिया। तो अपने आप का मुकाबला नहीं कर पाता आदमी। इंसान को तन्हाई में वहशत होना अच्छी बात नहीं है। तन्हाई में इंसान को घबराहट हो कि मैं अपने आप को फेस नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि मैं बहुत बड़ा पापी हूँ। इंसान का अपने से उसका फासला जितना ज़्यादा होगा उतना बुरी बात। मेरी बात याद रखें, अपने से जितना दूर हो घिन उसको अपने से होने लगे तो अच्छा आदमी नहीं है। पापी, डाकू, तो लोगों को बेवकूफ़ बनाता है, धोखा देता है, झूठ बोलता है, क्योंकि कोई चीज़ आपकी याददाश्त से महव नहीं होती। हर गलती, हर धोखा, हर झूठ आपकी शख्सियत पर एक बदनुमा दाग छोड़ के चला जाता है, जो आपके सुकून को ख़राब करता है। आप तन्हाई में अपने साथ जी नहीं पाते। लेकिन एक सच्चा आदमी जो ईमानदार है, उसको नुकसान का दुख भी हो लेकिन उसूल की पाबंदी की वजह से उसको सुख होता है। कुछ भी हो भाई, गलत तो नहीं जा रहा मैं, आज नहीं तो कल अल्लाह देगा। फिर वो अल्लाह से दुआ कर रहा, नमाज में खड़ा हो रहा, उसको अंदर से ये नहीं लगता कि हाँ सौ चूहे खा के बिल्ली हज को चली है। अंदर से ऐसा नहीं लगेगा उसको, तो लायक है कि अल्लाह के सामने खड़े होने के। वो अल्लाह के सामने खड़ा होगा, अल्लाह मैंने सही तरीके से तिजारत की, इतना फ़ायदा नहीं हुआ, लेकिन अल्लाह तू बरकत देने वाला मेरा अकीदा है, अल्लाह इस थोड़े को मेरे लिए काफ़ी कर दे, मेरी महरूमी को तू बदल दे अता से, कि तेरी तरफ से अता हो, मैं तेरी तरफ से पाऊंगा, मुझको लोगों का नहीं चाहिए, मुझको तेरा चाहिए, देने वाला तू है, मुझको लोगों का नहीं चाहिए, मैं झूठ बोल के धोखा दे के लोगों को बेवकूफ़ बना के उनसे लूँ, मैं उनसे क्यों लूँ, मैं तुझसे लूँगा। नहीं देगा अल्लाह उसको, अल्लाह ज़ालिम है, अल्लाह के यहाँ कमी है, अल्लाह के यहाँ बुख़ल है, नऊज़ बिल्लाह। बल यदाहु मबसूततान युन्फिकु कैफ यशा, बल्कि अल्लाह के दोनों हाथ अता के लिए फैले हुए हैं, जिसको चाहता है जैसा चाहता है अता करता है, जैसा चाहता है अता करता है, अल्लाह के यहाँ कोई कमी नहीं है। लिहाजा इस एतबार से तिजारत में झूठ और धोखा एक एतबार से अल्लाह की अता पर एतमाद और इत्मीनान में कोताही का नतीजा होता है। नहीं, तकदीर पर, अल्लाह की रज़ाकियत पर ईमान की कमी का नतीजा होता है जो इंसान दुनिया में झूठ और धोखे का रास्ता अपनाता है। मालूम हुआ कि ये ईमान की ख़राबी का नतीजा है और अल्लाह के तक्वा की कमी का नतीजा है। लिहाजा एक इंसान को तिजारत में सदाकत अपना, ठीक है आप मत बताओ कितने में ख़रीदा, झूठ भी तो मत बोलो ना, ग्राहक भी बहुत होशियार होता है, ये आपको कितने में पड़ता है पूछता हो, तो आदमी क्या करता है 100 रुपये में पड़ता है जबकि उसको 50 में पड़ रहा है, तो झूठ क्यों बोले? तो बोले साहब ये कॉन्फिडेंशियल है, ये हम बता नहीं सकते, हमारे बिजनेस का मामला है, आपके सामने हम नहीं बता सकते, आपको बताएंगे तो आप तिजारत करोगे भाई, ये हमारा अपना मामला है, आप नहीं बता सकते। आपकी सच्चाई दिलों में एतमाद पैदा करेगी और एतमाद हमेशा के लिए किसी को आपका गाहक बना देता है। आप खुद सोचो ना, आप किससे खरीदोगे, उससे जो सही बताता या उससे जो धोखा देता? आप वैसे बन जाओ जिससे आप खरीदना चाहते, जिसमें जो सिफत आप देखना चाहते, आप अपने बेचने के वक्त में वैसे क्यों नहीं? तो ये दो पैमाने हमारे पास नहीं होने चाहिए, और कई लोगों ने ऐसा किया और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनका एतमाद बढ़ाया और वो ब्रांड ब्रांड होता है, भाई इसके पास से पेट्रोल लो, ये मिला के नहीं देता है, उसके अंदर इसमें रॉक ऑयल नहीं होता है, उसके अंदर फलां चीज़ नहीं होती है, इसके पास से फलां चीज़ खरीदो, घी खरीदो, इससे फलां दूध खरीदो, ये मिलावट नहीं करता है। जब एक बार एतमाद बन जाता है, धोखा आदमी नहीं देता, झूठ आदमी नहीं बोलता है, लोग उससे लेते हैं। हमें से हर एक कुछ ना कुछ काम करता है, तिजारत हो, जॉब हो, झूठ से हमको बचना चाहिए, धोखे से हमको बचना चाहिए। ये जो हदीस मैंने बयान की उसमें आपने फरमाया तिजारत तो हलाल है, बला वलाकिन्नहुम
یحدثون فیکذبون، لیکن تاجروں کا حال یہ ہے کہ وہ بات کرتے ہیں تو جھوٹ بولتے ہیں، اور ویحلفون ویأثمون، اور قسمیں کھا کھا کے گناہگار بن جاتے ہیں، جھوٹی قسمیں کھا کر، قسمیں کھا کے توڑ کے، جھوٹے وعدے کر کے۔ تو اس طرح سے تاجروں کو اس بات کا اہتمام کرنا چاہیے کہ وہ سچ بولیں اور بے وجہ کی قسمیں نہ کھائیں، اور قسم کھائیں تو پورا کریں، توڑے نہیں۔ امام احمد اور حاکم نے اس کو روایت کیا ہے، اور سید ترغیب حدیث نمبر 1786 پر شیخ الالبانی کہتے ہیں کہ حدیث صحیح ہے۔ پانچویں قسم جھوٹ بولنے کی ہے، مال ہڑپ کرنا، اس کے لیے جھوٹ بولنا، کسی کا مال ہڑپ کرنے کے لیے جھوٹ بولنا، یہ میری زمین ہے، یہ میرا گھر ہے، اتنا میرا آتا ہے، یا جائیداد ہڑپ کرنے کے لیے جھوٹ بول دینا کہ میں نے ان کو قرض دیا تھا، یہ تجارت میں نے بنائی، اب یہ میرا ہے سب۔ تو تجارت میں یعنی وراثت میں حصہ لینے کے لیے، کسی کی جائیداد ہڑپنے کے لیے، کسی کا مال ہڑپنے کے لیے، کہ بھائی مسجد میں اعلان ہو یا باہر راستے پہ اعلان ہو، بھائی کس کا ہے موبائل، ہاں میرا ہے، لے لیا، جھوٹ بول دیا، جھوٹ بول کے کوئی مال ہڑپ لینا، یہ بھی جو ہے عام طور سے دیکھنے میں آتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور زمینوں میں اکثر ہوتا ہے، زمین سونے سے زیادہ قیمتی ہے، زمینیں لوگ ہڑپ جاتے ہیں، کتنی ساری زمینیں ہوتی ہیں، دوسرے کی زمین ہوتی ہے، اس کا اتنا اتنی جگہ ہے اس کی، کیا کرے گا، ادھر سے تھوڑا، ادھر سے، ادھر سے، اور بعد میں کوئی آگے پڑوس والا ہے، بھیا آپ تو آگے بڑھ گئے، میری ہے وہ زمین، تمہاری وہاں ہے، زمین ہڑپ لیتا ہے۔ یہ جائز نہیں ہے کہ دوسرے کی زمین ہڑپنا، اس پہ قبضہ کرنا، اور وہ بھی جھوٹ بول کے، بلکہ جھوٹی قسم کھا کے، قسمیں کھا کر جھوٹ بول کے آدمی، یا کبھی کبھی جو ہے کاغذ پر ہی جھوٹ بنا دیتا ہو، آفیشیل جھوٹ، کہ جا کے پہچان والوں سے کچھ بھی کاغذات میں اس کو رشوت دے کر زمین بڑھا کے لے لیتا ہے، دوسرے کی پڑوس کی یا اس کی اس کی زمین ہڑپ لیتا ہے، رشتہ داروں کی زمین کا حصہ ہڑپ لیتا ہے، اور قسم کھا کے بولتا ہے اس میں میرا کچھ بھی نہیں ہے، دیکھو یہ کاغذ پر ایسا ہے، میں گورنمنٹ تھوڑی نہ ہوں، گورنمنٹ نے بتایا ایسا، جھوٹ، چیٹنگ کیا ہے، دوسرے کا مال، دوسرے کی زمین کھایا ہے، یہ بھی جھوٹ ہوتا ہے، یہ ایک طریقہ ہے۔ اس کا وبال کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، من قطع مال امرئ مسلم بیمین کاذبۃ لقی اللہ وهو علیہ غضبان۔ امام البخاری نے کتاب التوحید میں اس کو روایت کیا ہے، حدیث نمبر 7445، کیا کہا؟ کہ جو آدمی کسی مسلمان کا مال ہڑپ جائے، اس کا مال کھا جائے، اقتطع، ٹکڑا اس کا ایک لے لے، بیمین کاذبۃ، جھوٹی قسم کھا کے، جھوٹی قسم کھا کے کسی مسلمان کے مال کا حصہ ہڑپ جائے، لقی اللہ وهو علیہ غضبان، اللہ تعالیٰ سے وہ اس حال میں ملے گا کہ اللہ تعالیٰ بہت غصہ ہوگا اس کے اوپر، اللہ بہت غصہ ہوگا۔ یہ تو ایک ٹکڑا کھانے پر ہے، پورا ہڑپ جائے تو، پورا حصہ کھا جائے کسی کا جائیداد کا، اور قسم کھا کے کہے اس میں تمہارا کچھ بنتا ہی نہیں تھا، یہ تو سارا میرا ہے، کوئی چیز جھوٹ بول کے آدمی ہڑپ جائے، کسی اور کا حق مار لے، ایسا انسان قیامت کے دن اس پر قسمیں بھی کھائے، قیامت کے دن ایسے حال میں اللہ تعالیٰ سے ملے گا کہ اللہ تعالیٰ اس پر بہت غصہ ہوگا، یعنی اچھے حال میں وہ اللہ سے ملنے والا نہیں، اللہ تعالیٰ اس سے ناراض ہوگا۔ کسی کی چیز نہیں کھانا، کسی کا مال نہیں ہڑپنا، دے دینا اس کے جس کا ہے اس کا حق، تھوڑا اپنے میں سے اس کو گیا تو چلے گا، اس کا اپنے اس میں نہیں آنا، کیا ہوگا؟ بھائی زمین ہے، کوئی لے لیا آپ کی زمین، ایک فٹ لے لیا، کیا ہوگا؟ آپ کو قبر میں کتنے فٹ چاہیے؟ آخری گھر ہمارا کون سا ہے؟ ایک دو فٹ کے لیے آدمی دھوکے بازی کر کے کسی کا لے لے، یا اپنی زمین کو بڑھا دے اور دوسروں کا بھی حصہ لے لے، کیا حاصل کیا اس نے؟ قبر کے اندر کتنا لگتا؟ اپنے قد سے زیادہ تو بناتے نہیں قبر، کیونکہ اس کا اختیار بھی نہیں رہتا ہے، میری قبر ایسی بنانا ایک دم بڑی آرام سے، ہاں ہوتا،
कोई सुने, वसीयत भी करके जाए तो कोई सुनने वाला नहीं उसकी। जितना उसका कद है, जब उसको लिटाते हैं, आते हैं चाचा भाई फुलां फुलां आते हैं, बराबर नापते हैं कितना है, हाँ इतना है, थोड़ा बहुत उससे इधर उधर, बस उससे ज्यादा नहीं। आखिरी घर हमारा वही है, आखिरी घर हमारा वही है, आखिरी जमीन हमको उतनी ही मिलने वाली है, वो भी शेयरिंग है। क्यों? कुछ जमाने के बाद कोई और जनाजा आएगा, खोदेंगे, इसकी हड्डियां निकलती उसमें से, ओहो, फिर क्या करते हैं उसको, सब निकालता खोदने वाला कब्र, और निकाल के एक पोटली बनाता उसकी, अरे ये तो और भी छोटा हो गया, इतना बड़ा, अब इसका इतना बड़ा भी नहीं रहा। क्या करते हैं, सिराने या कहीं कोने में वो पोटली रख देते हैं, ये ले तेरी जगह है, अब ये बाद वाला आया उसने ले लिया इसको, इसको ज्यादा जगह लगती है तो एक कोने में रह सकता है, वो एक पोटली हम है, उतनी वो औकात है हमारी। दुनिया में कितना लड़ता था जमीनों के लिए, हाँ इधर एक फुट पार्किंग, ये वो, इतना झगड़े फसाद, कहाँ गया, कब्र के एक कोने में बैठा हुआ, ये हजरत है, ये बहुत बड़ा मालदार होगा, इंजीनियर होगा, डॉक्टर होगा, करोड़पति होगा, कोने में उसकी हड्डियां हैं। क्या आया तेरे हाथ में, झूठ बोल के लेके क्या फायदा हुआ तेरा, वो जमीन तो तेरे पास नहीं रही, वो चीज तो तेरे पास नहीं रही, लेकिन उसका बोझ, उसका गुनाह तेरे नामा अमाल में आ गया। कयामत के दिन अब जवाब देना है उसका, कयामत के दिन अल्लाह के आगे, अल्लाह के सामने जवाब देना, क्यों किया ऐसा, बल्कि आखिरत ही में नहीं, उसका वबाल दुनिया में भी है। जैसे मैंने कहा कि हर गुनाह आदमी के दिल पर एक ऐसा धब्बा छोड़ जाता है जो बहुत मुश्किल से मिटता है, इल्ला एक इंसान तौबा करे, सच्ची पक्की तौबा करे। गुनाह के असरात सिर्फ नामा अमाल में नहीं होते, आदमी के दिल पर भी होते हैं, और वो इंसान के दीन के शऊर को, उसके ईमान को, उसके रोज़ाना के मामलात को ख़राब करते हैं। वैसी जैसे आपके चश्मे पर आपने हाँ कुछ खाया और चश्मे घी का हाथ लगा दिया, दिखता सही, कुछ भी देखो आप, आपको सही दिखने वाला नहीं, क्योंकि आपके चश्मे पे क्या है, कीचड़ लग गया, अब आप उस कीचड़ में से देख रहे हो, सब खराब दिखने वाला, आपको ठीक से दिखने वाला नहीं आपको। वैसे हमारा जो दिल है, ये हक को देखने का जरिया है, हक को देखने के लिए, हक की मारिफत का जरिया है। इस दिल पर ही अगर गुनाह के धब्बे लग जाएं, हक बात समझ में आती नहीं, फिर दाएं वाला रो रहा तरावी में, बाएं वाला रो रहा तरावी में, और ये बीच में सोच रहा मेरे को रोना क्यों नहीं आ रहा, लोग रो रहे हैं दुआओं में, और ये इसको समझ में नहीं आ रहा कि मैं क्या करूं, मेरे दिल ऐसा क्यों हो गया। तेरा दिल ऐसा अपने आप नहीं हुआ, तूने उसको ऐसा बनाया, तूने उसको ऐसा बनाया, अपने गुनाहों की परत पर परत उस पर चढ़ती गई, और उसका वो जो नरमी थी वो सख्ती से बदल गई। अब तेरा दिल सख्त हो गया है गुनाहों की वजह से, ऐसा होता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मन इक्ततअ माल अम्रई मुस्लिमिन बियमीनिन काज़िबा, जो आदमी किसी मुसलमान का माल हड़प जाए झूठी झूठी कस्में खाकर, झूठे झूठे हलफ लेकर, कानत नुक्ततन सौदा अफी कल्बी ही, उसके दिल पर एक काला धब्बा लग जाता है, ला युगय्यिरुहा शैउन इला यौमिल क़ियामा, क़ियामत के दिन तक कोई चीज़ उसके उस धब्बे को बदल नहीं पाएगी, वैसा ही दिल पर जमा रहेगा वो। जो आदमी झूठी कसम खा के, झूठ बोल के किसी मुसलमान का माल हड़प जाए, ये नहीं कि किसी गैर मुस्लिम का हड़पे जायज़ है, नहीं, ये मुसलमान की बात मुस्लिम माशरे के अतबार से तमसीली तौर पर है, तहदीदी तौर पर नहीं, यानी कि मुसलमान के बारे में आया ना तो गैर मुस्लिम का हड़प सकते हैं, नहीं, एक मुस्लिम माशरे की बात हो रही है। जैसे कोई आदमी कहे कि रिश्तेदारों के साथ बदसलूकी नहीं करना, तो ये मतलब नहीं कि गैर रिश्तेदारों से करो,
उसकी अजमत के एतबार से बताया जा रहा है, लेकिन दूसरे की इजाज़त नहीं मिल रही है। किसी मुसलमान का माल हड़प जाए झूठी कसम खा के, उसके दिल पर एक धब्बा लग जाता है, कयामत के दिन तक वो वैसी कोई चीज़ उसको बदल नहीं पाएगी। कयामत के दिन उठेगा तो भी वही हाल होगा, क्योंकि कयामत के दिन जिस चीज़ के एतबार से इंसान के साथ अल्लाह मुआमला करेगा वो कुलूब हैं। यौम ला यन्फअ मालुन वला बनून इल्ला मन अतल्लाह बिकल्बिन सलीम। कयामत के दिन न माल काम आएगा न औलाद, हाँ मगर ये कि आदमी कल्ब सलीम लेके अल्लाह के यहाँ हाजिर हो। कल्ब सलीम किसको कहते हैं? सही सालिम दिल, ऐसा दिल जो तमाम आफात से सलामत रहे, शिर्क से, कुफ्र से, निफाक से, शक से, हसद से, कीना से, बेजा हिर्स से, गिश से, इस तरह की जितनी बीमारियां हैं उनसे पाक हो और गुनाहों के धब्बों से पाक हो। क्या आदमी दुनिया से जाए तौबा करके जाए, लेकिन मालूम नहीं आदमी तौबा टालता रहता है और मौत आ जाती है। बहुत से लोगों की मौत उनकी तौबा पर सबकत ले जाती है, बड़े बदकिस्मत लोग हैं, उनकी मौत उनकी तौबा से पहले पहुंच जाती है। ऐसा नहीं होना चाहिए। एक इंसान उससे जब कोई गुनाह हो जाए, कोई गलती हो जाए, अल्लाह से तौबा करके माफ़ी करा ले और भरपाई करके अपनी आखिरत को बचा ले। हाँ ये भी नहीं कि एक इंसान लोगों का माल खाता रहे फिर ना तहज्जुद में उठ के अल्लाह से माफ़ी मांगे, अल्लाह मैंने फलां का माल खाया फलां का खाया माफ़ कर दे, नहीं चलेगा। या ये कहे कि चलो एक हदीस अच्छी मालूम पड़ी कि जो आदमी हज को जाता है वापस दौड़ता है कैसे, ऐसे जैसे माँ के पेट से जन्म लिया था, चलो हज कर लेते हैं। तो बहुत सारे यानी लोगों का हाल ही होता है कि हराम कारियाँ करते हैं और अल्लाह ने माल दौलत दिया है, हज किया उमरा किया और जाने के बाद में सब पाक साफ होकर आए, नहीं होता ऐसा। तौबा की शरायत में से, कबूलियत की शरायत में से एक चीज़ ये भी है कि अगर मामला अल्लाह का था अल्लाह से माफ़ी मांग ले, और अगर मामला बंदों का था अल्लाह से माफ़ी तो मांगना ही है, क्योंकि अल्लाह का हुक्म तोड़ा है, बंदों के हुकूक़ अल्लाह ने आयत किए, तो अल्लाह का हुक्म तो तोड़ा है लेकिन बंदों का हक मारा है तो वो वापस लौटाया जाए। तो बंदों को जब तक के हक वापस लौटा था नहीं, हकदार बाकी रहेंगे। अल्लाह अपना गुनाह तो माफ़ कर देगा, मेरी नाफरमानी की उसका हक बाकी रहेगा, क़यामत के दिन आ जाएगा, मेरी ज़मीन, मेरा पैसा, मेरी चीज़, मेरा कर्ज, मेरे मामलात, फिर चाहे वो इज़्ज़त का मामला क्यों ना हो, आएगा वो अपना हक मांगने के लिए आएगा। वहाँ क्या देंगे? वहाँ नेकियाँ देनी पड़ेंगी। यहाँ से आदमी उमरे के लिए जब जाता करेंसी चेंज होती और लिमिटेड रहता सब, कोई मांग ले वहाँ देख ही दे तक। हाँ 10 आदमी अगर टूर में गए, वहाँ जाने के बाद आदमी कुछ रियाल अपने साथ होते हैं ना, किसी को देने का ख्याल आता कभी? आदमी वहाँ जाने के बाद कोई आदमी कहे ज़रा मेरे ख़त्म हो रहे हैं, ज़रा आपके पास, अब मैं ही इतना परेशानी में हूँ भाई, इंडिया में मांगते दे देता लेकिन मैंने बहुत हिसाब से पैसा लाया हूँ, मेरे पास अभी नहीं है, यहाँ ATM थोड़ी ना चलने वाला है, वहाँ था वहाँ मांग लेते, या मैं इतना लाया हूँ इसमें से मैं नहीं दे सकता, क्यों? मेरा अपना खर्च है और घर वालों के लिए इतनी तकाजे उनके हैं, सब लेके जाना है मुझको, मेरे पास, माजरत चाहता हूँ, बुरा मत मानना भाई, मेरे पास इतना ही है। दुनिया में सऊदी में मालूम पड़ जाता कि आदमी अपने इसमें से देता नहीं किसी को। वहाँ क़यामत के दिन जबकि जन्नत और जहन्नम का मामला इस पर मुअल्लक़ होगा,
नेकियां अगर गालिब आईं ज्यादा रहीं जन्नत, गुनाह अगर ज्यादा रहे जहन्नम। कहीं नेकियां कम न पड़ जाएं, मुतालबा करने वाला कोई आ ना जाए। उस वक्त अगर आ गए मुतालबे वाले तो आदमी सोचेगा दुनिया में ही दे देता, सब तो छोड़ के आया मैं, लाया तो नहीं यहाँ पे, काम कितना आया, चार दिन के लिए काम आया हूँ, लेकिन उसके लिए अब यहाँ देना पड़ेगा। वहाँ के कर्ज, इंडिया के कर्ज सऊदी में अदा करने पड़ेंगे, उस करेंसी से देना पड़ेगा, जितना है उसमें से देना पड़ेगा। वापस कैसे जाऊँगा, मेरी अपनी ज़रूरत के लिए क्या। कयामत के दिन उसको एहसास होगा कि दुनिया ही में चुका देता सारे हुकूक, अच्छा था, हक बाकी रह गया, अब यहाँ देना पड़ेगा। और एक एक करके वो नेकियाँ हकदार आते जाएंगे, और हकदार क्यों नहीं आएगा कयामत के दिन, उसके लिए तो वही मौका होगा। दुनिया में तो भागता रहा मुझसे, ताकत के ज़रिए से, सियासी ताकत के ज़रिए से, और झूठ बोल के, धोखा दे के, लोगों को अपनी तरफ मायल करके, हाँ खा गया। मैं तो अल्लाह से लूँगा, अल्लाह इंसाफ करने वाला है, अल्लाह जानता है। लोगों को तो बेवकूफ़ बना सकता है, अल्लाह को धोखा नहीं दे सकता। और अल्लाह ताला से मुतालबा जब करेगा, अल्लाह इसकी नेकियों में से उसको देगा। आज क्या होने वाला है, बदला दिलाया जाएगा, मालिक यौमिद्दीन, बदले के दिन का मालिक। उस वक्त हकदार आएंगे और उनके हकूक देने पड़ेंगे। तो फिर नेकियों के ज़रिए से, कितने की ज़मीन थी, इतनी, इतनी नेकियाँ दे दो, इतनी नेकियाँ, इसको उसको उसको, माल दौलत ये वो इज्जत, सारी नेकियाँ देनी पड़ेंगी। कुछ लोग बदकिस्मत ऐसे भी होंगे कि हकदार बाकी रहेंगे और नेकियाँ ख़त्म हो जाएंगी। रोज़े भी गए, नमाजें गईं, तिलावत गई, ताजुद गई, सब गया, हज उमरे भी गए, लेकिन हकदार नहीं गए पूरे, कुछ बाकी हैं, उनके गुनाह इस पर डाले जाएंगे। कोई ऑप्शन नहीं है, बदला तो मिलेगा, हक मिलेगा, उनके गुनाह इस पर डाले जाएंगे, उनको हल्का किया जाएगा। क्या आया हाथ में, अब ये नमाजें लेके गया, रोजे लेके गया, क्या कुछ नहीं लेके गया, एकदम हैप्पी हैप्पी। वहां जाने के बाद सारे लोगों के, हकदारों के गुनाह इस पर आ गए, और इसको घसीट के जहन्नम में फेंक दिया जाएगा। क्या फ़ायदा हुआ, किसी का माल हड़पना नहीं, चाहे वो ज़मीन हो, रुपया पैसा हो, चाहे वो कोई चीज़ हो, ख़ास करके वो झूठ बोल के और झूठी कसम खा के, इससे ज़्यादा अल्लाह के मुकाबले में आदमी जुर्रत क्या कर सकता है। अल्लाह का नाम लेके झूठ बोले, अल्लाह के नाम की कसम, कितनी डेरिंग है इसके अंदर। अल्लाह की कसम ऐसा नहीं है, ये मेरा है, यानी अल्लाह ये अल्लाह को भूल के नहीं बोला, अल्लाह को याद करके अल्लाह का नाम झूठ के साथ जोड़ता है, तो कितनी बड़ी जरूरत तेरे अंदर है, अल्लाह को कितना गुस्सा आता होगा। इसीलिए कहा कि जो झूठी कसम खा के किसी का माल हड़प जाए, क़यामत के दिन ऐसे हाल में अल्लाह से मिलेगा, अल्लाह बहुत गुस्सा होगा उसके ऊपर कि मेरा नाम लेके कसम खा के तू झूठ बोल के जुल्म भी किया, अजमत वाला नाम लेके तूने इतना जिल्लत वाला काम किया, अल्लाह कैसे खुश होगा ऐसे इंसान से। लिहाजा बहुत सख्त बात है, इससे बचना चाहिए। इस हदीस को इमाम हाकिम ने रिवायत किया और सही तरगीब हदीस नंबर 1838 और हदीस सही लगैर ही है। बल्कि एक आदमी काजी साहब के पास भी गलत केस लेकर जाए और झूठे गवाह खड़े करके, झूठे कागजात बना के किसी का माल हड़प जाए, ऐसा इंसान अल्लाह के यहाँ हकदार नहीं बनता। चाहे लोगों की निगाह में हकदार बने और वो हकीकत में दुनिया में भी उस चीज़ का हकदार नहीं बनता, चाहे काजी उसके हक में फैसला दे दे, चाहे जज उसके हक में फैसला दे दे, जज का फैसला हकायक को बदलता नहीं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने का वाक़िया है। उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला फरमाती हैं,
اخبر وہ فرماتی ہیں کہ انہ سمع خصومتا بباب حجرته، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے گھر کے دروازے پر ہی جھگڑے کی بات سنی، اختلاف ہو رہا تھا گھر کے باہر ہی، فخرج الیہم، آپ اپنے گھر سے باہر نکلے، فقال انما انا بشر وانه یاتینی الخصم، کہا کہ میں تو دیکھو ایک انسان ہوں اور میرے پاس لوگ اپنا جھگڑا لے کر آتے ہیں، ایک آدمی جو مدعی ہوتا ہے یا کوئی پارٹی ہوتی جو اختلاف میں دونوں کا جھگڑا ہوتا ہے وہ میرے پاس آتا ہے، فَلَعَلَّ بَعْضَكُمْ أَن يَكُونَ أَبْلَغَ مِن بَعْضٍ، بہت ممکن ہے کہ دونوں میں سے ایک آدمی بات کرنے میں زیادہ ماہر ہو، اپنی بات ثابت کرنے میں، رکھنے میں، منوانے میں زیادہ ماہر ہو، دوسرا اب سیدھا سادھا آدمی اپنی بات پیش نہیں کر پا رہا، لیکن یہ بولنے میں چالاک ہو اور اپنی بات کو ایسا بنا کے پیش کریں کہ فَأَحْسِبُ أَنَّهُ صَدَقَ، مجھے لگنے لگے کہ یہ سچ بول رہا ہے، مجھے ایسا محسوس ہو کہ یہ سچ بول رہا ہے، فَأَقْضِيَ لَهُ بِذَلِكَ، اور میں فیصلہ اس کے حق میں دے دوں اس کی بات سن کے، قاضی اسی کا مکلف ہے، دونوں اپنا معاملہ پیش کرو، جس کی بات میں دم ہوگا ہم اس کے حق میں فیصلہ دیں گے۔ معلوم ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عالم الغیب تھے، نہیں میں سنوں گا اس کی بات سن کے مجھے لگے کہ یہ سچ بول رہا ہے، ہو سکتا ہے سچ بول رہا ہو، نہیں جھوٹ بول رہا ہو، فَأَحْسِبُ أَنَّهُ صَدَقَ فَأَقْضِيَ لَهُ بِذَلِكَ فَمَنْ قَضَيْتُ لَهُ بِحَقِّ مُسْلِمٍ فَإِنَّمَا هِيَ قِطْعَةٌ مِّنَ النَّارِ فَلْيَأْخُذْهَا أَوْ فَلْيَتْرُكْهَا، آپ نے کہا اگر وہ بات اس طرح سے بنا کے پیش کرتا ہے اور اس کی بات سن کے مجھے لگے کہ ہاں یہی بات صحیح کر رہا ہے اور یہ حقدار ہیں، تو ایسا اگر کوئی آدمی باتیں بنا کے، جھوٹ بول کے، مکاری کر کے اپنی بات کو اچھے سے پیش کرے اور کسی مسلمان کا حق کھا جائے، کسی مسلمان کا حق لے لیں، اگر میں کسی مسلمان کا حق اس کے فیصلہ کر کے اس کے حق میں دے دوں، اس کو اس کا حق دے دوں، فَإِنَّمَا هِيَ قِطْعَةٌ مِّنَ النَّارِ، تو یاد رکھو وہ آدمی آگ کا ایک ٹکڑا لے رہا ہے، وہ کیا لے رہا ہے، آگ کا ایک انگارہ لے رہا ہے، فَلْيَأْخُذْهَا أَوْ فَلْيَتْرُكْهَا، اب چاہے تو وہ اسے لے چاہے تو چھوڑ دے، اس کی مرضی، اسے آگ کا انگارہ لینا ہے تو لے اور نہیں لینا ہے تو مت لے، اگر جہنم کی آگ سے بچنا ہے نہ لے، لیکن اگر اتنی جرت اس میں ہے اس کی مرضی، اس کا اختیار ہے، وہ اپنے ہاتھوں اپنے آپ کو جہنمی بنا رہا ہے، کسی مسلمان کا حق چھین کر وہ آگ کو، جہنم کی آگ کو اپنے لیے حلال کر رہا ہے۔ اس حدیث کو امام البخاری نے اور اسی طرح سے امام مسلم نے روایت کیا ہے، صحیح بخاری حدیث نمبر 2458 اور صحیح مسلم حدیث نمبر 1713، معلومہ کہ دونوں کتابوں میں، معتبر ترین کتابوں میں حدیث موجود ہے۔ اسے معلوم ہوتا ہے کہ قاضی اگر فیصلہ دے بھی دے کسی کی بات سن کے، وہ آدمی نہیں بول سکتا اب تو حلال ہوا نا، قاضی صاحب بولے نا میرا ہے، لے لیا، تو تیرے دل میں جانتا ہے، اور ایسی معاملات کے لیے حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا استفتی قلبک، تو اپنے دل سے فتوا لے، تو خود جانتا ہے اندر، قاضی صاحب کے فیصلے سے کچھ نہیں ہوتا، تجھ کو تیرے دل میں معلوم ہے کہ تو جھوٹ بول کے قاضی کا فیصلہ اپنے حق میں لیا ہے، تو اپنے دل سے فتوا لے، آدمی کا دل کبھی اس کو جھوٹ نہیں بولتا، کر کے دیکھیے، ہو سکتا ہے اذا اندر سے بولتا نہیں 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 ہے تیرا ہی ہے کوئی بات نہیں، بولتا کبھی نہیں بول سکتا۔ الا اقسم بالنفس اللوامہ، خبردار میں ملامت کرنے والے نفس کی قسم کھا کے کہتا ہوں، اللہ نے انسان کے دل میں ایک ایسا حصہ رکھا ہے جو جھوٹ بولتا نہیں، اس کی ہاں میں ہاں ملاتا نہیں، کوئی غلط کام کر کے آپ اندر سے پوچھو اپنے آپ سے صحیح کیا نا، کہاں سے صحیح کیا، نہیں کیا صحیح، اندر ایک ایسی چیز ہے، اللہ نے انسان کے لیے ایک واعظ ایسا رکھا ہے دل میں جو اس کو غلط پر تنبیہ کرتا ہے،
इसलिए इंसान कभी बोल नहीं सकता है मुझे किसी ने समझाया नहीं है। अंदर से एक वाइज है, शरीयत जानता है, दीन जानता है, कुरान और हदीस जानता है, फिर बाज़ औक़ात अपने आप उसको लोरी सुना के सुला नहीं सकता हूँ, लोगों को बेवकूफ़ बना सकता है, झूठ बोल सकता है, धोखा दे सकता है, अपने आप को धोखा नहीं दे सकता है। बलिल इंसानु अला नफ्सिही बसीरा, आदमी अपने ऊपर खुद बसीर है, वो खुद देखता है अपने हाल को, खुद जानता है अपनी सिचुएशन को, उसको मालूम है मैं सही कर रहा हूँ कि गलत कर रहा हूँ। जानबूझ के वो अपने आप को धोखा नहीं दे सकता है, सारी दुनिया को धोखा दे सकता है अपने आप को नहीं। तो ये जो चीज़ है, कहा कि अगर किसी मुसलमान का हक उसकी बात सुन के, गलत बात सुन के, उसकी मक्कारी से की हुई बात को सच समझ के, मैं अगर किसी मुसलमान का हक उसे दे भी दूँ तो याद रखो आग का अंगारा ले रहा है, चाहे तो ले चाहे तो मत ले, उसकी मर्ज़ी है। यानी यहाँ बताया अगर फैसला आने के बाद भी आदमी बोल दे माफ़ करना मैंने झूठ बोला, मुझको डर लग रहा है अल्लाह का, अब यह हक उसका मैं उसको वापस देता हूँ, तो ये नहीं बोल सकते नहीं नहीं काजी साहब बोले अब लेना ही पड़ेगा। अगर उसके बाद भी वो छोड़ने के लिए तैयार हो जाए, हदीस में क्या है चाहे तो ले चाहे तो ना ले, अभी भी मौका है। यानी काजी का फैसला उसके हक में आ जाए उसके बाद भी रुजू का मौका उसके पास है, और उसके बाद भी उसके लिए हलाल हुआ नहीं, छोड़ने का क्या मतलब है। वरना हदीस ऐसी होती कि अगर इसके बाद मैं फैसला दे दूं तो नबी के बोलने के बाद वो हलाल हो गया उसके लिए, काजी के बाद उसके लिए काजी के फैसले के बाद हलाल हो गया, हुआ नहीं हुआ। अभी भी सोचो वो आग का अंगारा ले रहा, तेरा इख्तियार है तेरी मर्जी, तुझको आग लेना है तो ले ले, इतना अगर तेरे अंदर जुर्रत है, आखिरत से बेखौफी है तेरी मर्जी, तुझको जहन्नम में जाना है तेरी मर्जी, ज़बरदस्ती क्यों बचाएं भाई, तो अपनी आखिरत ख़राब करना चाहता है तेरी मर्जी। तो इसमें यानी लेने की जो इजाज़त है वो इजाज़त रजामंदी के साथ नहीं है, चाहे तो ले ले का मतलब ले सकता, देखो लेने की भी ऑप्शन दिए ना, ऐसा नहीं है ये, क्योंकि उससे पहले क्या कहा आग का अंगारा ले रहा हूं, तेरी मर्जी अब आग का अंगारा ले। तो यानी ये डांट के तौर पर खा, जैसे हम कहते हैं ना जहर खाना है खा, तो हुक्म दे दिया चलो मौलाना ने, हाँ हुक्म नहीं दिया, डांट के तौर पर है तेरी मर्जी बर्बाद होना तो कर, तो बरात के तौर पर है इजाज़त के तौर पर नहीं है, इसको याद रखें। तो किसी मुसलमान का माल हड़पने के लिए झूठ बोलना ये भी एक बहुत सख्त बात है, और उससे वो चीज़ उसके लिए हलाल नहीं होती चाहे काजी उसके हक में फैसला दे। नंबर छः एक और सूरत है झूठ की, और वह है झूठी तोहमत, और ये बहुत संगीन मामला है, क्योंकि माल हड़प के आदमी दुनिया का नुकसान करता है, लेकिन किसी पर झूठी तोहमत लगा के उसके लिए वो दीनी एतबार से भी नुकसान पहुंचा देता है। माल से बड़ा नुकसान इज्जत का नुकसान होता है। माल जाने के बाद वापस आता भी, किसी का माल आपने छीन लिया, हो सकता है अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको मजीद माल दे तिजारत करके वो, और फिर से पहले से ज़्यादा कमा ले, ज़्यादा से ज़्यादा उसके पैसों का, उसकी ज़मीन का, उसके माल का नुकसान हुआ, लेकिन इज्जत इज्जत का नुकसान ज़्यादा भयानक होता है। किसी पर झूठी तोहमत लगा दी, माशरे में वो आदमी बेइज्जत हो गया, वापस इज्जत आती नहीं, वापस इज्जत नहीं आती है। एक आदमी चाहे फिर कितना ही बड़ा बन जाए वो धब्बा उसके साथ बाकी रहता है। माल की कसरत, ओहदा, डिग्री दुनिया में गई हुई इज्जत को वापस नहीं लाती है। लोग हमेशा उस तोहमत को उसके साथ जोड़ के देखते हैं, सब ठीक है लेकिन उसने ऐसा किया था। झूठ, अब एक आदमी वाकई गलती किया है तब तो ठीक, लेकिन एक आदमी किसी पर झूठी तोहमत लगा दे ये बड़ा मामला सख्त है। वो मस्जिद का पैसा खा गया, वो उस औरत का उसके साथ किसी के साथ अफेयर है, वो ऐसा ऐसा इंसान है, तिजारत में वो आदमी गबन करता है, लोगों का पैसा खा गया है,
लोगों के ऊपर बे एहतियाती से तोहमतें लगाना, क्या जाता है इसमें? कुछ नुकसान दिखाई देता नहीं? आदमी बैठे बैठे तफरी के तौर पर कितनों के बारे में बोल जाता है, लेकिन उसको याद रखना चाहिए कि उसकी बोली हुई बात फरिश्ते लिख लेते हैं, और ये भूल जाता है अल्लाह ताला भूलता नहीं। वमा कान रब्बुका नसिया, तेरा रब भूलता नहीं है। और फरिश्ते लिखते हैं, फरिश्ते लिखते हैं। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है, इन्नल लजीन यरमून अल महसनात अल गाफिलात अल मुमिनात, वो लोग जो पाक दामन भोली भाली ईमान वाली औरतों पर तोहमतें लगाते हैं, झूठी तोहमत लगाते हैं, लुइनू फिद दुनिया वल आखिरा, उन पर अल्लाह की लानत है दुनिया में भी और आखरत में भी। ऐसे ही वो चले जाएंगे एक जुमला बोल के किसी औरत के बारे में, लुइनू फिद दुनिया वल आखिरा, वो दुनिया में भी अल्लाह की लानत के मुस्तहिक हैं और आखरत में भी इन पर अल्लाह की लानत छाई हुई होगी। वलहुम अज़ाबुन अज़ीम, और सिर्फ लानत नहीं, लानत का मतलब होता है अल्लाह की रहमत से दूरी, दुनिया और आखिरत में अल्लाह की रहमत से दूर रहेंगी। लेकिन इतना ही पर इक्तिफा है नहीं, सज़ा इतनी ख़त्म नहीं, बल्कि इसके साथ वलहुम अज़ाबुन अज़ीम, और उनके लिए एक दर्दनाक अज़ाब भी है, एक बड़ा संगीन भयानक अज़ाब उनके लिए है। अज़ीम, काम कोई मामूली नहीं था, सज़ा भी मामूली नहीं होगी। भाई आदमी की इज्जत ही तो असल होती है, आदमी की इज्जत असल होती है। आदमी गरीब होता है लेकिन इज्जतदार होता है, पैसा नहीं रहा चलता लेकिन इज्जत रहना, आप किसी की इज्जत ख़राब कर दिए, चाहे वो अमीर हो गरीब हो गोरा हो काला हो मर्द हो औरत हो, आप बेएहतियाती में कुछ भी इल्ज़ाम लगा दिए। ये औरत बराबर जाती है यहाँ से, कहाँ जाती है, कुछ तो इसका अफेयर दिखता है बेचारे, उसका शौहर बिस्तर पर पड़ा हुआ है, घर में कोई करने के लिए नहीं, तेरे जैसे बदबख्त पूछने को भी जाते नहीं। वो बेचारी मजबूर हुई, रुकी रुकी कई दिन भूखे रही, बच्चों को क्या खिलाएगी वो बेचारी, और सुबह निकल के जाती है काम करती है और मेहनत करके पर्दे के साथ अपनी हिफाजत के साथ घर पे आती, बच्चों को कुछ खिला देती है। और तूने बोला ये रोज़ क्यों जाती है औरत, कहाँ जाती है, घर पे पड़ा हुआ शौहर, कहीं जाती होगी ये, और आपने यूं ही बोल दिया बे एहतियाती से किसी मजबूर और भोली भाली ईमान वाली पाक दामन औरत पे आपने एक जुमला बोल दिया, जिससे उसकी इज्जत के बारे में लोग शक में पड़ जाएं या उस पर तोहमत लगा दी कि उसकी इज्जत ख़राब हो जाए। किसने इजाज़त दिया आपको, किसने इजाज़त दी? किसी पर झूठी तोहमत नहीं लगाना, झूठ की किस्म तोहमत वाली भी है, झूठी तोहमत आदमी लगा देता है, बल्कि बाज़ औक़ात अपने गुनाह को छुपाने के लिए आदमी दूसरों पर तोहमत लगा देता है ताकि लोगों की तवज्जो इससे हट जाए, उस पर चली जाए। आसान तरीका है ना, अपने आप को बचाने के लिए क्या करो, किसी और पे तोहमत लगा दो, उसको सफाई देने लगाओ, वो सफाई देता रहे देता रहे देता रहे अपनी, और ध्यान उस पर रहो और गलती इसकी हो। आज बहुत आसान तरीका है कि लोगों पर तोहमतें लगा देना, नहीं लगाना, ख़ास करके किसी औरत पर। औरत का मामला बड़ा संगीन है, उसकी ज़िंदगी ख़राब हो जाती, उसकी ज़िंदगी समाज में ख़राब हो जाती है, क्योंकि बहुत सारे मकामात पर वो अपने दिफा के लिए मौजूद भी नहीं रहती बेचारी। आदमी तो बैठता है ना लोगों के बीच में, बैठा गया और लोगों के सामने जाके बोला, औरत औरत पर आप तोहमत लगा दी, वो बेचारी घर में बैठी हुई है, वो रास्ते पर बाज़ार में मस्जिद में लोगों की चौपाल में आके बोल पाती है नहीं, वो अपना दिफा कैसे करे, वो अपना दिफा कैसे करे। तो औरत के बारे में बोलना तो और भी ज़्यादा संगीन है, क्योंकि जो अपना बचाव खुद नहीं कर सकता है उसके साथ जुल्म करना और ज़्यादा संगीन जुर्म है। इत्तकी दावत अल मज़लूम, हदीस में कहा गया मज़लूम की बद्दुआ से बच,
मज़लूम की बददुआ से बचें। कमज़ोर अगर अल्लाह से बददुआ करें और ज़्यादा मामला भयानक हो जाता है। लिहाजा यहाँ पर कहा वो लोग जो पाक दामन अपने आप को बचा के जीने वाली, इफ़त व आफियत से रहने वाली, और गाफिलात, बाज़ औरतें बहुत ज़्यादा स्मार्ट नहीं होती हैं और उनसे कुछ ऐसी गलती होती है जो भूल होती है, लेकिन वो गुनाह नहीं होता है, इतना ज़्यादा उनका मिजाज नहीं होता है कि वो अपने आप को बचा के चलें। बोलने में बाज़ औक़ात खुल के बात कर ली दुकानदार से, भोली भाली औरत, सीधी सादी औरत है, दिल में कुछ ऐसी बातें नहीं है, ये औरत तो बड़ी डेंजर दिखती है, इसका कुछ ना कुछ होगा, ये औरत सही नहीं है, तोहमत लगा दी उसके ऊपर, नहीं बोलना है ऐसा। पाक दामन, भोली भाली, गफलत में पड़ी हुई औरतें और ईमान वाली औरतें जो उन पर तोहमत लगाते हैं, लुइनु फिद दुनिया वल आखिरति वलहुम अदाबुन अज़ीम, उन पर दुनिया आखरत में अल्लाह की तरफ से लानत है और उनके लिए बड़ा ही भयानक अजाब है। यौम तशहदु अलैहिम अलसिनतुहुम व अयदीहिम व अर्जुलुहुम बिमा कानू यअमलून, आज ये तोहमत लगा रहा है, कल इसकी पूरी पोल खुलने वाली है। ये दुनिया में उस औरत पर तोहमत लगाया, क़यामत के दिन जब सारा मजमा होगा, जिन्नात इंसान बल्कि फरिश्ते भी, अव्वलीन व आखिरीन, सारे अदवार के सारे इलाकों के लोग एक मैदान में जमा होंगे। इसकी ज़ुबान दुनिया में बहुत चलती थी लोगों के बारे में बोलने के लिए, मुंह बंद कर देगा अल्लाह ताला उसका, बल्कि उसकी ज़ुबान भी उसके ख़िलाफ़ बोलेगी। अल्लाह ताला ऐसा कर देगा कि उसके ख़िलाफ़ उसका जिस्म उसकी गवाही देगा, इसने दूसरों के ख़िलाफ़ बग़ैर इल्म के झूठी गवाही दी, झूठी तोहमत लगाई, इसके अपने करतूत भी तो अच्छे नहीं थे ना, ये गुनाह नहीं करता था, ये कोताहियाँ नहीं करता था, ये बुराइयाँ नहीं करता था, इसने छोटे मजमे के गांव में, देहात में, फ़लाँ शहर में किसी पर तोहमत लगा दी। अल्लाह किसी पर तोहमत नहीं लगाता, अल्लाह इसकी पूरी करतूत लोगों के सामने लाएगा। यौम तशहदु अलैहिम अलसिनतुहुम, क़यामत के दिन उनकी ज़ुबानें ख़ुद उनके ख़िलाफ़ गवाही देंगी, इस ज़ुबान से क्या क्या कहा था इसने, तोहमतें लगाई थी, झूठ बोला था, धोखे किए थे, झूठे वादे किए थे, कैसे कैसे कलिमात ज़ुबान से निकाले थे, उसकी ज़ुबान उसके ख़िलाफ़ बोलेगी, गवाह बनेगी इसके ख़िलाफ़, ऐसा करता था ये, अरे मैं तो, मेरी ज़ुबान है, लेकिन मेरी ज़ुबान मेरे ख़िलाफ़ बोलेगी। कितना भयानक वक्त होगा आदमी के लिए। आदमी आज अपनी ज़ुबान अपने कंट्रोल में रखता है, क़यामत के दिन ऐसा नहीं होगा। ऐसे लोगों की सज़ा ये है जो अपनी ज़ुबान को कंट्रोल में नहीं रखते थे, दूसरों के ख़िलाफ़ उनकी इज़्ज़तें ख़राब करते थे, क़यामत के दिन उनकी ज़ुबान उनके भी ख़िलाफ़ बोलेगी, उनके कंट्रोल में नहीं होगी। यौम तशहदु अलैहिम अलसिनतुहुम व अयदीहिम, सिर्फ ज़ुबान नहीं, उनके हाथ उनके ख़िलाफ़ गवाही देंगे, व अर्जुलुहुम, और उनके पांव उनके ख़िलाफ़ गवाही देंगे, बिमा कानू यअमलून, जो कुछ वो करते थे सारा लोगों के सामने ला के रख देंगे। क्या बोलता था सब बताएगी ज़ुबान, क्या क्या काम करता था हाथ बताएंगे, कहाँ कहाँ जाता था पांव बताएंगे, सारी चीज़ें उनके सारी करतूत लोगों के सामने आ जाएंगे। तो दूसरों की इज़्ज़त ख़राब किया ना, जो नहीं था वो बोला, जो है तेरा हम बुलवाएंगे, जो कुछ इसने किया इसके पूरे पाप के घड़े क़यामत के दिन खोले जाएंगे, सबके सामने आएगा। चाहता है आदमी ये, मालूम हुआ कि सही तरीक़ा ये कि आदमी दूसरों के ख़िलाफ़ बोलने में सदाकत का रास्ता अपनाए, चाहे कितनी दुश्मनी क्यों ना हो। अपनी बेटी का रिश्ता, अगर किसी को रिश्ता आ गया और चाह रहे हैं कि वहाँ इसका रिश्ता हो, कोई आगे बता हम फलां घर में रिश्ता भेजें फलां बच्ची को, थोड़ा मामला देखिए, तहकीक कर लीजिए, तहकीक कर लीजिए, क्यों कुछ गड़बड़ है क्या, देखो भाई बोलना तो नहीं चाहिए, लेकिन आप अपने हिसाब से करो। अब सांप डाल दिया उनके पाँव में, करेंगे वो लोग,
वो लोग अपने घर में मशवरा कर रहे हैं, भाई उनके करीबी लोग एक बोले ऐसा ऐसा कि भाई तहकीक करो। तहकीक करो का क्या मतलब होगा? बोले तहकीक करो का मतलब कुछ है, वो क्यों बोलेंगे, वो पकड़ में नहीं आना चाह रहे ना, लेकिन कुछ होगा ज़रूर। कल को बाद में मामला बना और लोगों ने कहा कि वो बोले थे हमको तहकीक करो इसलिए हमने नहीं किए। ऐसा इनसे आगे पूछा, आप क्यों बोले इसे तहकीक करो? बोले नहीं करना तहकीक। स्मार्ट, मैं कुछ भी नहीं बोला उनको, मैं कुछ भी नहीं बोली उनको, मैं खाली बोली भाई तहकीक कर लो। ये तो सभी को बोलते हैं हम लोग, नहीं करना चाहिए तहकीक। मैं तो एक इस्लामी उसूल बताई, बाउसूल, हाँ बिनते हकीम। बाज़ औक़ात इंसान झूठ नहीं बोलता है, लेकिन ये सच भी ऐसा होता है जो लोगों को शक में डाल देता है। ये चालाकी दुनिया में चल सकती है, अल्लाह के पास चलेगी। क्यों? तो सिर्फ अमल का मामला लोगों के सामने रख के बच नहीं सकता है, क्योंकि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बात बोल के गए हैं, क्या बोले? इन्नमल आमालु बिन्नियात। सही, इन्नमल आमालु बिन्नियात, आमाल का मदार नियतों पर है। तो उन्होंने जो प्यारा जुमला बोला, जो सच्चाई वाला, उसूल वाला, कायदे वाला था, इसके पीछे तेरी नीयत क्या थी? वो रिश्ता नहीं होना, मेरी बेटी घर में बैठी हुई है और उसका पहले हो जाएगा, मैं उनके दिल में शक डाल दूंगी तो उसका निकाह ही नहीं होगा। लेकिन तूने अपनी बेटी के निकाह को पहले रखने के लिए तूने किसी और की बेटी की इज्जत के बारे में लोगों में चर्चा पैदा कर दी। मालूम वो कुछ तो दत्ता है, उनके चचा बोले, उनकी खाला बोले, उनकी फूफी बोली, तहकीक कर लो क्या मतलब इसका। अच्छा ऐसा बोले क्या? अगर सही होता तो बोल देते ना, कर लो, लेकिन एक और लफ्ज सामने रख दिए, तहकीक कर लो, निकाह कर लो नहीं बोले, क्या बोले? तहकीक कर लो। और बाज़ औक़ात बदबख्ती में इंसान बोलना नहीं वादा करो, ऐसा ऐसा उसका कुछ लगता है हमको, झूठ बोलते हैं। बेचारी बच्ची पाक दामन नेक सालेह बच्ची है, लेकिन उसके बारे में ऐसा ज़ाती अगराज की वजह से किसी की ज़िंदगी ख़राब करना कितना भयानक जुर्म है। अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए, नहीं करना ऐसा, इसलिए कि दुनिया में अच्छे का अंजाम अच्छा होता, बुरे का घूम के बाद औकात इसी पर मामला लौट आता है। अलैहिम दाइरतुस सौ, अल्लाह ताला बाज़ औक़ात उन्हीं पर मामला पलटा देता है। वला यहीकुल मकरु सय्यु इल्ला बि अहली, अल्लाह ताला फरमाता है बुरा मकर करने वालों पर ही पलट आता है। बाज़ औक़ात ऐसा करने वाले खुद उनका अपना बुरा ज़िंदगी में होता है और जलील होते हैं, इसलिए कभी नहीं करना ऐसा। किसी पर झूठी तोहमत नहीं लगाना, किसी पर झूठी तोहमत नहीं लगाना। आदमी किसी दुकान में काम करता है, खुद चोरी कर लिया, CCTV नहीं है, दूसरा भी बेचारा कोई भोला भाला लड़का है वो भी काम करता वहाँ पे, अब हिसाब निकाला, साहब बोला पैसा कम आ रहा है उसके अंदर, कान में जाके बोला वो जिन गया था देख रहा था उसके पैसे पास जेब में पैसे थे, देखो मोबाइल भी खरीदा है, ये फलां चीज़ खरीदा, नए जूते खरीदा उसने, साहब देखो मेरे को तो लगता है उसने किया है, लेकिन मेरा नाम मत बोलना, मैं वफादार हूँ आपके भले के लिए बोल रहा हूँ, वरना मैं चुप भी रह सकता था। अब बेचारा उसका पूछना शुरू कर दिया, कहाँ से लाए, कितने में किया है, मेरे अंकल दिए भाई, मेरा ये किया फलां, मेरी शादी थी, मेरा ये था, मेरा बर्थडे था, कुछ भी बोल दिया, बर्थडे मनाना नहीं है, लेकिन कुछ बोल दिया उसने, ऐसा उसको किसी ने गिफ्ट दिया है, अब इसने निकाल दिया, झूठ बोलता है, निकाल दिया, उसकी ज़िंदगी ख़राब हो गई, घर में बूढ़े माँ बाप हैं, उनके लिए मेहनत कर करके किसी तरह से जॉब मुश्किल से मिला था, पढ़ा लिखा भी नहीं बेचारा बच्चा, लेकिन चोरी इसने की थी, खयानत इसने की थी, लेकिन तोहमत किस पर डाल दी? किसी और। बाज़ औक़ात अल्लाह दुनिया में भी इसकी सज़ा देता है, किसी के साथ नहीं करना है ऐसा। किसी पर झूठी तोहमत नहीं लगाना, किसी पर नहीं लगाना, अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, इन अन्न रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल
अतदरून अमल गीबा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जानते हो गीबत क्या है? कालू अल्लाहु व रसूलुहु आलम, साहबा ने कहा अल्लाह और उसका रसूल ही बेहतर जानते हैं। काला ज़िक्रु का अखा का बीमा यकरह, तेरा अपने भाई का तज़किरा इस तौर पर करना कि उसे अच्छा नहीं लगे, ऐसे तौर पर किसी की गैर मौजूदगी में बात करना कि अगर वो सुने कि मेरे बारे में फ़ुला ने ऐसा कहा है तो उसे बुरा लगे, ये गीबत है। क़ीला अफ़राइता इन काना फ़ी अख़ी मा अक़ूल, पूछने वाले ने पूछा कि अल्लाह के रसूल उसमें अगर वो बुराई है, मेरे भाई में अगर वो बुराई है, उस मुसलमान में बुराई है, मैं तो उसी को ज़िक्र कर रहा हूँ जो बुराई है, तब भी? क़ाला इन काना फ़ी मा तक़ूल फ़क़द इग़तबतहु, अगर जो बुराई तू बयान कर रहा है और वो बुराई उसमें है और वही बुराई तू बयान कर रहा है दूसरों के सामने, तब तो तूने गीबत की, इसी को तो गीबत कहते हैं। वह इल्लम यकुन फीही फ़कत बहत्ता, और अगर उसमें वो बुराई नहीं है और तू अपनी तरफ से बना के उसको बोल रहा है, तब तो तूने बहतान बांधी उसके ऊपर, ये तो उससे ज़्यादा भयानक चीज़ है। बहतान को बहतान क्यों कहते हैं? इसलिए कि आदमी जब जिस पर इल्ज़ाम लगाया जाता है, तोहमत बांधी जाती है, बहतान लगाई जाती है, जब उसको मालूम पड़ता है तो वो हैरान रह जाता। ऐसा कोई आदमी किसी के बारे में कहे, वो तो कह रहा है तुम्हारा दूसरा निकाह भी हुआ है बेचारा, और या तुम्हारा अफेयर है किसी के साथ में। जब आदमी सुनता है उसको शौक लगता है, जबकि वो सच है नहीं, उसके ख्वाब ख्याल में भी नहीं ऐसी कोई चीज़, लेकिन उस पर किसी ने तोहमत बांध दी, सुनता है तो एकदम क्या है, इन्हें हक्का बक्का रह जाता है, इसीलिए उसको बहतान कहते हैं। फबूही तल्लदी कफर, तो ये बहतान आदमी को एकदम शॉकिंग उसके लिए बन जाती है, इसलिए उसको बहतान कहते हैं। तो आपने कहा कि अगर बुराई है उसको बयान करना गीबत है, बुराई नहीं है और वो लोगों में तो बयान कर रहा उसके बारे में, तब तो तूने उस पर क्या किया, बहतान बांधी। इमाम मुस्लिम ने इसे रिवायत किया है, हदीस नंबर 2589। तो ये कुछ बातें थीं जो झूठ की किस्मों में से हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको इससे बचाए, और किसी पर झूठी तोहमत नहीं लगाना, और जैसे हमने देखा बिज़नेस में झूठ बोलना ज़रूरी है ना? नहीं, लोग बोलते हैं झूठ के बगैर कैसा चलेगा, या बाद लोग बोलते हैं कि कोई आदमी अपने बायोडाटा में लिख दे मैं झूठ नहीं बोलता, कंपनी क्या बोलेगी, हम आपको जवाब नहीं देते, झूठ नहीं बोलता कंपनी को डुबोएगा ये। तो आज झूठ जिंदगी का हिस्सा बन गया है, लेकिन ये झूठ है जो आखिरत में इंसान को ले डूबेगा, इसके लिए झूठ से बचना चाहिए। अल्लाह ताला हम सबको समझता फरमाए और झूठ की बुराई से हम सबकी हिफाजत फरमाए, खुसूसन लोगों पर झूठी तोहमत लगाने से हम सबको महफूज रखें। इंशाल्लाह मज़ीद बातें भी हैं, और उसमें एक हिस्सा ये भी होगा कि हम झूठ से कैसे बचें, तो इंशाल्लाह हम वो भी देखेंगे कि इस मुसीबत से नजात कैसे पाएँ। अक़ूलु हाज़ा वस्तग़फ़िरु लि वलकुम।